नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमारे पास कुछ रिले है, इसमें अलग-अलग टाइप का है। तो इसको हम लोग किस तरीके से चेक करेंगे कि हमारा रिले ख़राब हो गया है। तो मैं आप लोग को बता दूँ कि जो देखिए हमारा जो रिले होता है उसका मेन पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट में हमेशा कंटिन्यूटी बताने रहना चाहिए। अगर कंटिन्यूटी बता रहा है तो हमारा रिले सही है, अगर कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है तो हमारा रिले ख़राब होगा। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, अभी हम लोग दूसरा भी रिले लिए हैं, इसको चेक करें तो इसमें हमारा कंटिन्यूटी बता रहा है, यानी कि ये हमारा रिले सही है। और इसके पहले वाला जो हमारा रिले था ख़राब हो गया है। यहाँ पे देख सकते होंगे दूसरा भी रिले लिया हूँ, तो इसमें जब चेक कर रहा हूँ मेन पॉइंट से और इसका स्टार्टिंग पॉइंट पे, तो इसमें कुछ कंटिन्यूटी नहीं बता रहा था, जबकि इसका मेन पॉइंट में ही केवल कंटिन्यूटी बता रहा है।